हेलो गाइस, हाउ आर यू? टूनी टीवी विद यू सैयद तहम्मल अब्बास। आज यकम शवालुल मुबारक ईद उल फित्र। सुबह सुबह इस वक्त देख सकते हैं, अभी सुबह के 7 बजे ये बारिश हो रही, बारिश बहुत ज़्यादा हुई है। अभी ये आप देख सकते हैं, अभी भी बारिश हो रही है। तो ये शाहकोट में इस वक्त बारिश हो रही है। ये सांगला मोड़, फैसलाबाद रोड, शेखपुरा रोड। तो देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फॉर मोर अपडेट्स। थैंक यू।